डिस्क्लेमर, इस वीडियो के अंदर पीसी बिल्ड होते हुए का टाइम लैप्स है, मॉन्टाज भी है, लेकिन कौन से पार्ट्स का इस्तेमाल करा गया है, कैसे बिल्ड करा गया है, वो देखने के लिए तुमको मिलेगा इन द नेक्स्ट वीडियो। चलो अभी इस कहानी वाले वीडियो को प्ले करते हैं, क्योंकि प्रॉपर टेक्निकल वीडियो कल आएगा। मेरे जो दो एकदम फेवरेट यूट्यूबर्स हैं ना, उनमें से एक है पीटर भैया एंड दूसरे हैं जुनेजो भैया। एंड दोनों ने अपने वीडियोस के अंदर एक बात कही है, बात है कि अगर तुम दिल से खुश हो ना, तो फिर वो चीज़ तुम्हारे वीडियो के अंदर दिख जाती है। और तुम्हारा भाई आज दिल से खुश है। वैसे आज संडे है एंड फॉर्चुनेटली आज के दिन है फ्रेंडशिप डे। सो हैप्पी फ्रेंडशिप डे टू ऑल ऑफ यू। लेकिन मेरे कुछ ऐसे दोस्त हैं जिनको मैंने अभी तक विश नहीं करा है, उनको मैं कल विश करूँगा, बिकॉज कल नाग पंचमी है। एंगल चेंज करते हैं। देखो यार, आज का जो वीडियो है इट्स गोना बी ऑल अबाउट अ पीसी बिल्ड। सो अगर तुमको सिर्फ और सिर्फ पीसी बिल्ड के अंदर इंटरेस्ट है तो तुम चले जाओ इस पर्टिकुलर टाइम स्टैम्प के ऊपर। लेकिन अगर तुम्हें देखना है कि मैं अभी हाल कहाँ जा रहा हूँ, तो जस्ट जॉइन द जर्नी, वील गो टुगेदर टू फ्रेंड ऑफ माइन। तो अभी के लिए मैं जा रहा हूँ करण के घर पे। वहां पे जाके कुछ डेटा मुझे उससे लेना है, कुछ डेटा मुझको उसको देना है, तो वो डेटा का आदान प्रदान अपन कर लेंगे। एंड लगे हाथ वहां से निकलने के बाद अपन निकलेंगे एंड वील गो टू लाल घाटी, जहां पर तरुण रहता है। वहां पे जाके अपन को सिस्टम को बिल्ड करना है और क्या। तो बस फिर निकलते हैं यहाँ से फटाफट से। सुप्रीम की चप्पल को हटाते हैं, यीज़ी के जूते पहनते हैं एंड निकलते हैं। पहली फुर्सत में निकलते हैं। हेलो करण, ये है करण का सेटअप, ये है उसका पीसी। करण तेरे पीसी के स्पेक्स, जैंकी सेटअप। करण तेरे पीसी के स्पेक्स क्या हैं? मेरे पीसी स्पेक्स हैं Ryzen 1200, 8 GB ऑफ रैम, GTX 1060। क्या सेटअप है तेरा, लेकिन अच्छा लग रहा है मालूम। तो मैं करण के यहाँ पे सीख रहा हूँ अभी हाल लाइट रूम। मुझे आता नहीं ये एप्लीकेशन, लेकिन अब मैं सीख जाऊँगा। भाई प्रॉपर लाइटिंग है यार, कसम से तेरी खिड़की की। तो गाइस अभी मैं यहाँ से निकल रहा हूँ 3600 R5। तो वही आज हम बिल्ड करने जा रहे हैं। वील बिल्ड द पीसी ओवर एट दैट प्लेस। चलो फिर चलते हैं यहाँ से। चलो करण, बाय बाय। तो बस अब यहाँ से सीधा किधर? वेल, लाल घाटी। The reason why we are going there is because वहाँ पर एक दुकान के अंदर एंटीक सोल्यूशन नाम की दुकान है, वहाँ पर एक सिस्टम बिल्ड हो रहा है। तो उन्होंने बोला कि आ जाओ, तो हमने बोला ठीक है हम आ जाते हैं। इसको बिल्ड करना तो आता नहीं, तो मुझे जाना ही पड़ेगा। यही बात है, तुम्हें सिखाना पड़ेगा। तो सीन ऐसे ही है, सिखा दूंगा, बता दूंगा। देखो कुछ नहीं करना है, नट बोल्ट कसना है बस। चलो गाइस, हेलो, हम लोग आ चुके हैं एंटी सोल्यूशन की दुकान पर। अभी शॉप पर है हम लोग, इट्स इन भोपाल, लाल घाटी पे। हम हैं विद तरुण भैया। हेलो तरुण भैया। भैया एंड शॉप के ओनर ये रहे, वो उनके भाई हैं। ठीक है, तो अभी हम लोग यहाँ पर हैं। वी आर बिल्डिंग अ पीसी जिसकी प्राइसिंग है अराउंड 75,000 रुपीज़ के आसपास। एंड अभी के लिए बिल्ड करना है सिस्टम को, सो बिल्ड करना है और क्या। बस तो यही थी आज के वीडियो की कहानी। अब मिलते हैं इन द नेक्स्ट वन, जहां पर हम करेंगे डिस्कशन कि क्या पार्ट्स हमने चूज करे इस पीसी के लिए, उनकी परफॉर्मेंस कैसी है एंड बिल्ड कैसे करते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मतलब कि अगला वाला वीडियो पूरा का पूरा टेकी वीडियो होगा। क्वेश्चन मेरी साइड से तुम्हारे लिए अभी ये है कि मुझे ये बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर कि क्या तुम सिर्फ एक एडिटर हो, क्या तुम सिर्फ एक गेमर हो, या तुम दोनों हो, या तो तुम दोनों नहीं हो। तो ये मुझे कमेंट करके बताओ प्लीज़ अभी हाल। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आई वॉन्ट यू टू गिव
दिस वीडियो अराउंड 500 लाइक्स। अरे मैसेज करना बंद कर यार मेरे को। बस तो फिर 500 लाइक्स करवा दो एंड आई एम गोना मीट यू इन द नेक्स्ट वन। सी यू सून, बाय बाय।